नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल टेक्निकल उस्ताद पर। मेरा नाम है जावेद और आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे Samsung Galaxy A9 Pro की डिस्प्ले का ग्लास चेंज किया जा सकता है। अगर डिस्प्ले का ग्लास टूट जाए, टच और डिस्प्ले आपकी सही वर्क करे ग्लास टूट जाने के बाद, तो कैसे टूटे हुए ग्लास को निकाल कर सेम उसी ओरिजिनल डिस्प्ले पर नया ग्लास लगाया जा सकता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको मेरे आने वाली वीडियो मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।